First of all, I would like to thank Vice Chancellor Uttarakhand Open University, Professor Negi, for giving me this opportunity. I would also like to thank Director School of Vocational Education for organizing this workshop, and my special thanks to Dr. Gopal for inviting me and giving such a wonderful introduction. And I also thank all the dignitary participants for having in this workshop. And I also congratulate you. I think this is the last day of workshop and you will be getting today the certificate. So congratulations for having this wonderful workshop. I also got an opportunity to hear some of the lectures from Dr. Gopal yesterday. It was a wonderful lecture. So let us begin now. Shall we begin? So can you see this screen? Yes, sir. Yes. Okay. It's visible. So let's begin with the session that empowered learning with technology enabled education. So before moving this session, I would like to request all the participants to be very, be interactive in this session. It should not be one-way session. I will include some activities and I'll demonstrate some major websites to you. So I request you to be more interactive in this session. Wherever you think you have to stop me, you have some questions, you please stop me and start. You can ask any question to me. So we have correctly 1.5 hours with us. So let us begin. So empowered learning with technology enabled education. Nowadays we are hearing a lot of things about technology enabled education after COVID time and during COVID time. These words has been more in use and they are more in a discussion. Okay. So what is empowered learning? So empowered learning, how you empower your learner and how you get empowered through learning. We get empowered through academic empowerment, academic learning through our subjects, through our discipline. We also get empowered through learning employability skills and life skills. We need to learn about 21st century skills, lifelong learning, continuous professional development. I think this workshop is also a part of continuous professional development as well as belonging to lifelong learning, as well as digital learning. And basically you are learning while you are earning. So these are the some core terms in our learning, empowered learning. So basically our whole session will be moving towards technology enabled learning, and I will be majorly focusing on massive open online courses MOOC. Before we proceed further, I'll just include one activity. I will be sharing you one link to you. Okay, and I request Dr. Gopal to also share that link in the WhatsApp group. I'll share this link in our chat. Yes, sir. Shared, sir. So I will also share this link to our participants. Yes, sir. What I would request you, go click on this link and just work on this. This is the activity sheet. So basically, what are your thoughts or what are your points when we move to discuss all these three words, four words? So you have to just give your opinion on these terms: open and distance learning, e-learning, online learning, blended learning, flipped classroom, and mobile learning. You can give your thoughts on this word on this shared sheet also. Also, you can give your thoughts on the chat also. So what comes in your mind when you hear about these words: open and distance learning, e-learning, online learning, blended learning, flipped classroom, and mobile learning? Okay, so just start this activity. You can type here, you can write your name, just write your name and type whatever comes in your mind by hearing these words. Okay, so we will devote, I think, 2 to 3 minutes for this activity. Those who are working on maybe laptop, they can write down their things on chat, okay? Or if you're not able to, if you're comfortable with the shared document, you write whatever comes in your, what is open and distance learning? What is e-learning? What is online learning? What is blended learning? I think somebody is there, somebody is writing. Write your name, just type your name so that we can identify you who is writing. In chat, nobody has responded.
So what I request you to be interactive in this session. The more interactive you are, the more interesting this session will be. Are you able to access this document? I think some people are going into this document. They are writing. We'll just wait for two minutes. Then if somebody writes, then let us, then we will discuss in terms. हाँ बैठिए और बताइए क्या बोलते हैं राइट नाउ वी हैव अराउंड 26 पार्टिसिपेंट्स देयर आर 28 सो इंक्लूडिंग मी एंड डॉक्टर गोपाल देयर आर 28 पार्टिसिपेंट्स सो एनीबॉडी वुड लाइक टू शेयर देयर थॉट्स ऑन दीज वर्ड्स सो आई थिंक नोबडी इज टाइपिंग सो लेट अस डिस्कस दीज पॉइंट्स सो व्हाट इज ए लर्निंग Digital learning, but these are the terms which are majorly used in education technology, ICT in education, that e-learning is use of ICT to enhance learning. It can also be called flipped learning, online class learning, learning taking place online through web or internet. It can be synchronous or it can be asynchronous. Then blended learning, like it's a mix of e-learning and traditional learning when the classroom is flipped into between face to face as well as online, that is flipped learning. Then mobile learning, already you are doing, many of you may be doing this whole class through mobile, so this is mobile learning. Any e-learning through mobile devices. Ubiquitous learning, it's anywhere learning, wherever you go, it is sort of unorganized learning. Then e-content include e-text, audio, video, animation. We will all these are the words which generally used in the digital learning world. So what are the objective of this session? The objective of this session, we will be basically, our more focus will be on the understanding MOOCs, discussion about Indian MOOCs and its pedagogy, teaching learning opportunity and FIM MOOCs, and reaching to the learners using technology. In this third point, our major focus will be on learning opportunity. Yesterday, Dr. Gopal was discussing and he said that it is very easy to be a teacher, however it is very difficult to be it is very easy to be a learner. When you are a learner, you are more receptive to learn more things. So in Swayam MOOC, there are teaching opportunities as well as learning opportunities, because most of you attending this workshop are teachers, so there is a teaching opportunity also, but our major focus will be on learning opportunities, how you learn for your own growth, own development through Swayam, as well as how you give these learnings to your learners through Swayam. So we will, these are the four points we will be discussing in whole session. So before moving further, let us see how the classroom, a traditional classroom, suppose there is a school or there is a college, what are the components of the classroom? A classroom includes lectures or demonstrations by the teacher. Here is the teacher who write something on the blackboard, who gives some demonstration, the practical demonstration, who teaches verbally to the learner. Then what are other things? Notebooks. Teacher gives you some notes, you study through books. These are the second component. And there is a discussion. In every class, there is a discussion. What type of discussion? There are two types of discussion. Discussion between teacher as well as the learner. And discussion among the learner. There is two sorts of discussion in the classroom. One is between the teacher and the learner. And second is between the student. And there one more thing occurs in the class, that is assessment. The teacher asks the question during the class, that is continuous assessment, you can say, and at the end there is a final examination. So there are two sort of examinations, two sort of assessments are there in the class, continuous assessment, anytime whatever the teacher asks, and at the final assessment, that is also a part of any traditional classroom. But what happened during COVID-19? What happened during COVID-19? During COVID-19, the learners were unable to access the learning material. They were not able to access education institute. Sara cheez band ho gaya tha, education institute band ho gaya tha. Aap nahi ja sakte the, ghar pe rehna tha. Aap apne teacher ke paas nahi pahunch pa rahe the. Aap exam sare band ho gaye the. Exam mein appear nahi ho pa rahe the. Ye sari cheeze COVID-19 ke dauran ho gayi thi. और ये जो प्रॉब्लम थी, ये हमारे अकेले देश में नहीं थी, सारी कंट्रीज में अक्रॉस द वर्ल्ड ये प्रॉब्लम थी, लेकिन हमारी कंट्री में ये सिचुएशन ज्यादा सीवियर थी, मोर सीवियरिटी इन इंडिया. व्हाई? बिकॉज
हमारे पास वी इन हायर एजुकेशन इन इंडिया लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर देयर. हमारे पास देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस इन सोशियो कल्चरल बैकग्राउंड ऑफ द लर्नर, लैक ऑफ हाई एंड टेक्नोलॉजी, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम और इनएडिक्वेट रिसोर्सेज. दीज आर द फोर पैरामीटर और फोर कंपोनेंट व्हिच मेक्स दिस कंडीशन सीवियर इन इंडिया. सो व्हाट इज द सॉल्यूशन? द सॉल्यूशन इज टेक्नोलॉजी. इतना होने के बाद भी यदि आप देखें कि सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूट बंद हो गए थे, सारे बच्चे घर में बंद हो गए थे, लेकिन जैसे ही COVID-19 आया, हमारे देश की गवर्नमेंट ने, हमारे देश के एजुकेशन इंस्टीट्यूट ने उसको रिएक्ट किया और उसके रिएक्ट करके जो भी हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल था, जो भी टेक्नोलॉजी हमारे पास अवेलेबल थी, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो जूम क्लास हो, चाहे वो टेलीफोन हो, चाहे व्हाट्सएप हो, किसी भी तरह से उन्होंने टीचिंग लर्निंग को शुरू किया. समहाउ इट हैपेंड and it grows. So technology was the major solution to address many of these challenges, and there are many simple technologies to teach and reach the learner. So jab digital, jab hamara classroom covid 19 aaya ya covid 19 jo pehle developed countries mein tha, to ye jo classroom traditional classroom virtual classroom mein kaise convert hua, how the conventional classroom converted into digital classroom. It converted into digital classroom through discussion and messaging. Webinar होने लगे, video conference होने लगी, videos और animation बनने लगे. बहुत सारे teachers ने घर पे बैठ के वो mobile पे video बना के mobile पे lecture लिया. Assessment हुए, quizzes होने लगे, e-content बनने लगा. Mobile अपने photo को, जो भी आपके पास laptop में सामग्री थी, आपने उसको e-content बना के भेज दिया. Online whiteboard होने लगे, एडमिनिस्ट्रेटिव डैशबोर्ड आने लगा, एनालिटिक लर्निंग एनर्जी, ये सारा चीजें होने लगा. एंड दिस हाउ, दिस इज द वे ऑफ कन्वेंशनल क्लासरूम कन्वर्टेड इनटू द डिजिटल क्लासरूम. ये आपके यहाँ भी हुआ होगा. सारे ऑलमोस्ट जितने भी यहाँ टीचर्स हैं, जितने भी यहाँ लर्नर, सभी जगह ये प्रोसेस हुई होगी. हो सकता है जब COVID-19 नहीं था तो ये थम रहा होगा, लेकिन जैसे ही COVID-19 आया, अभी भी सारा ये जो चीजें हैं, सारी जो हमारा ट्रेडिशनल क्लासरूम हैज बीन कन्वर्टेड इनटू डिजिटल क्लासरूम. अभी जो हम कर रहे हैं वो भी एक डिजिटल क्लासरूम है, जहाँ पे हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, हमारा वीडियो चल रहा है, एनिमेशन आप देख रहे हैं, असेसमेंट, आई थिंक गोपाल जी असेसमेंट भी लेंगे, ई कंटेंट आपको मिल रहा था कल, गोपाल जी ने आपको ई कंटेंट वाली बुक दी थी, ऑनलाइन व्हाइट बोर्ड, अभी हमने व्हाइट बोर्ड एक वर्ड का यूज किया था, हम अभी और भी व्हाइट बोर्ड का यूज करेंगे. एडमिनिस्ट्रेशन डैशबोर्ड, गोपाल जी व्हाट्सएप के थ्रू अटेंडेंस ले रहे हैं, गूगल फॉर्म्स के थ्रू अटेंडेंस, एनालिटिक्स ही विल बी गिविंग यू एग्जाम, जो भी एनालिटिक्स, सारा जो पहले ट्रेडिशनल क्लासरूम में होता था वो सारा ऑनलाइन हो रहा है. और ये कैसे हो रहा है, हाउ इट हैपेंड, व्हाट आर द टेक्नोलॉजी? तो यदि हम देखें ट्रेडिशनल क्लासरूम में, जो हमने फोर कंपोनेंट देखे थे कि लेक्चर, डेमोन्स्ट्रेशन, नोटबुक्स होती थी, टीचर लर्नर का कम्युनिकेशन होता है और असेसमेंट होता है, ये ट्रेडिशनल क्लासरूम में था. उनके कॉरेस्पॉन्डिंग ई कंटेंट क्या आया? लेक्चर्स के लिए वीडियो, एनिमेशन और ऑडियो आ गया. क्लासरूम नोटबुक्स वगैरह के लिए ई टेक्स्ट आ गया. जब डिस्कशन फोरम करना है, कम्युनिकेशन करना है, टीचर और लर्नर के बीच डिस्कशन करना है, लर्नर और लर्नर के बीच डिस्कशन करना है, तो डिस्कशन फोरम बना. और असेसमेंट होने के लिए ई असेसमेंट बना. और वो हुआ कैसे, यदि हम देखें तो वीडियो, एनिमेशन, ऑडियो कैसे हुए? फेसबुक का यूज हुआ, यूट्यूब का यूज हुआ, गूगल मीट का यूज हुआ, जूम का यूज हुआ. ई टेक्स्ट कैसे दिया गया? गूगल डॉक्स के थ्रू दिया, ई बुक्स के थ्रू दिया गया, ऑडियो बुक्स के थ्रू दिया गया. डिस्कशन फोरम कैसे हुआ? गूगल ग्रुप, गूगल मीट, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, ह्यूजली यूज्ड, फेसबुक, ट्विटर, ऑल दो थिंग्स हेल्प टू फॉर डिस्कशन फोरम. असेसमेंट कैसे हुआ? गूगल क्विज़ के थ्रू हुआ, ऑनलाइन एग्जाम के थ्रू हुआ. अभी लेटेस्ट सितंबर 2021 में इन्होंने अपने ऑनलाइन प्रोग्राम्स के लिए ऑनलाइन एग्जाम कराया. घर बैठे एक एप्लीकेशन हम लोगों ने डेवलप की ओपन एजुकेशन रिसोर्सेज के थ्रू, ओपन सॉफ्टवेयर के थ्रू, और सारे स्टूडेंट्स ने घर बैठ के अपना एग्जाम दिया. So this has changed the whole teaching learning world during the COVID and this is continuing. Now ek activity hum thoda der ke liye ek choti si activity karenge. I again request you to be you know participate in this activity. Main fir se aapko ek link share karunga. Second number ke link I also request Dr. Gopal to share this link on the WhatsApp group. I will put this link in the chat box. ये मैंने दे दी है आपको आपके चैट बॉक्स में. दिस इज द एक्टिविटी. ओके, नाउ यू गो क्लिक ऑन दिस लिंक. एंड हमारे पास ये है कि द क्वेश्चन इज विच टेक्नोलॉजी यू यूज इन योर टीचिंग लर्निंग. आप सभी टीचर हैं नहीं है तो लर्नर तो हैं ही. आप सभी ने ड्यूरिंग कोविड
आफ्टर कोविड बिफोर कोविड कौन कौन सी एक्टिविटी यूज की आपको आप बताना है, आप कैसे बताएंगे। सबसे पहले आपको इस जगह पे जाना है, इस जगह पे जिसमें दिख रहा है स्टिकी नोट, आप सभी देख पा रहे हैं स्टिकी नोट, आप स्टिकी नोट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आएगा, आपको अपना नाम लिखना है। सपोज आपका नाम है सुनील, आप सुनील लिख के आप जो भी सुनील जी जो भी एक्टिविटीज जो भी उन्होंने ई लर्निंग टेक्नोलॉजी यूज की है आपको बताना है, देन वी विल मूव अहेड। आई थिंक दिस टाइम पीपल आर मोर इंटरेस्टेड, मैं देख पा रहा हूँ 5 लोगों ने, डॉक्टर जटाशंकर इज देयर और 5 लोग आए हैं। आप इस स्टिकी नोट पे क्लिक करिए, स्टिकी नोट पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये स्टिकी नोट आ जाएगा, आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। आपको अपना नाम लिखना है और आपको ये लिखना है कि इस ड्यूरिंग कोविड में कौन कौन सी टेक्नोलॉजी आपने यूज की। आपने फेसबुक यूज किया, आपने व्हाट्सएप यूज किया अपने अपने स्टूडेंट्स तक पहुंचने के लिए, क्या आपने खुद पढ़ने के लिए किसी कोर्स को ज्वाइन किया, क्या आपने किसी दूसरे कोर्स अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए कोई कोर्स बनाया, आपने क्या ऑडेसिटी का यूज किया, जूम का यूज किया, पावर पॉइंट का यूज किया बच्चों को पढ़ाने के लिए, ई टेक्स्ट को बनाने के लिए क्या यूज किया। आई रिक्वेस्ट टू राइट दीज थिंग्स नोट हियर। आप इसको क्लिक करेंगे, इसको क्लिक करेंगे, स्टिकी नोट को क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे और उसके बाद आप लिखेंगे, आप अपना चीजें बताएंगे कि आपने क्या किया। गूगल प्रिया पुंज, ये स्क्रिबलिंग मत करिए, स्क्रिबलिंग ना करके यहाँ पे जाइए स्टिकी नोट, यू नो दिस, यदि आप स्टिकी नोट पे करेंगे तो ऑर्गेनाइज्ड वे में डॉक्यूमेंट बन के आएगा। एंड दिस कैन बी यूज्ड बाय द डॉक्टर गोपाल फॉर देयर रिपोर्ट कि ऐसे हमारे पार्टिसिपेंट्स ने ऐसी एक्टिविटीज की इस वर्कशॉप में और दिस इज द आउटकम। सो दिस विल बी यू नो वेरी गुड डॉक्यूमेंट फॉर पुटिंग इन योर रिपोर्ट। यू कैन ऑल्सो यूज दिस होल टेक्नोलॉजी इन योर टीचिंग लर्निंग का, आप अपने बच्चों के साथ स्टूडेंट के साथ प्रोजेक्ट पे इस चीज पे काम कर सकते हैं। दिस इज कॉल्ड जैम बोर्ड बाई गूगल। तो लिखिए आप, मैं इसको इरेज भी कर सकता हूँ, ये देखिए गूगल किसी ने लिखा है तो आई कैन इरेज दिस ऑल्सो। प्रिया कुंज आप इसका यूज कीजिए, स्टिकी नोट का यूज कीजिए यदि आप लैपटॉप पे हैं। प्रिया कुंज, आई कंप्लीटेड PGDCA अटेंडिंग माई क्लास ऑन गूगल क्लासरूम। सो दिस इज वंडरफुल बाई डॉक्टर प्रिया कुंज, शी हैज सेड दैट शी हैज यूज दिस थिंग। She has completed PGDCA, Post Graduate Diploma in Computer Application using Google Classroom. She has attended Google Classroom. आप लोग स्टिकी नोट पे जाइए, स्टिकी नोट पे लिखेंगे तो अच्छा रहेगा। यदि आप स्टिकी नोट में नहीं लिख पा रहे हैं तो आप चैट पे लिखिए। और कोई और किसी ने क्या यूज किया, मैं अपना लिखता हूं, मैंने क्या यूज किया। आशीष, आई हैव यूज मूव एंड लर्न कोर्सेज, आई यूज गूगल फॉर्म फॉर रिसर्च वर्क। This way you can write and you can save this thing. Okay. Narendra Singh, Dr. Narendra Singh ne likha, sir we use Zoom app, Google Duo and other apps suggested by school authorities for children. Yes. आपके बच्चों ने भी बहुत सारी चीजें यूज की हैं, बच्चों ने भी बहुत सारे नए नए ऐप यूज किए हैं पढ़ाने, अपने पढ़ाई के लिए, वो भी आप लिख सकते हैं। व्हाट एवर यू हैव यूज्ड, व्हाट एवर यू हैव सीन, व्हाट एवर यू हैव एक्सपीरियंस, इट इज बेसिकली यू नो इट इज योर एक्सपीरियंस, शेयरिंग योर एक्सपीरियंस, सो व्हाट यू हैव डन। एनीबॉडी एल्स, और कोई लिख पा रहा है, आप टेक्स्ट बॉक्स बना के भी लिख सकते हैं। Okay, so now we will close this activity. Now we'll move proceed further. Anybody else would like to? They can write and they can add the pages in this. देखिए किसी ने लिखा है conducted classes and seminar on Zoom, और किसी ने लिखा है class by Zoom,
आप ऐड पेज करके और भी जो भी चाहे लिख सकते हैं. नाउ लेट अस अगेन मूव टू द डॉक्टर जयराम. आई एम यूजिंग कैनवास कोहोट मैनीमीटर एंड पैडलेट. वेरी गुड वेरी गुड. So this is, you see, many people have used lot of things. Canvas is a very good, you know, which is a data representation tool. Kahoot, I'm not aware of. Okay, so now let's proceed further. Any question till now? यदि आपके पास अभी कोई question है तो let us move to the कोई question यदि आप पूछ सकते हैं. I got one more chat. Please saying Dr. Rajneesh Kumar, interesting session. Thank you. So it will be more interesting if you participate, if you ask the question. That will be much it will make the session much interesting, and there will be much more activities in this. Abhi aur bhi activities hongi, so I request to be, you know, participate in this activity. This will make this session more engaging to you. So shall we proceed? Any question? Dr. Gopal, yadi kisi ke paas question hai to le sakte hain, otherwise hum aage badhte hain. Dr. Suganja, Suganja, she has used Zoom, MS Teams, Google Classroom, and Kahoot. Very good, very good. So now let us move. So, जब ये COVID आया, तो what? COVID आया तो सारी countries के schools, colleges, education institutes बंद हो गए. India में भी same condition आई. तो उस जब वो जो condition आई, तो उसके response में what has happened? उसके response में Department of Higher Education, Ministry of Education, Government of India ने टेक्नोलॉजी इनेबल्ड इनिशिएटिव किया उसका रिस्पांस में, एंड दे हैव लॉन्च्ड मेनी मोर थिंग्स इन रिस्पांस टू कोविड 19. एनी क्वेश्चन? ओके, तो बहुत सारे उन्होंने इनिशिएटिव लॉन्च किए. लेट अस गो टू दिस साइट. आई विल टेक यू टू द वेबसाइट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, एंड दे हैव रिस्पोंडेड टू द कोविड 19, एंड दे हैव इनिशिएटेड लॉट ऑफ थिंग्स. And the first of important thing was Swayam, massive open online courses. Swayam MOOC, Swayam Prabha, that is the digital, high quality DTH channel, the National Digital Level Library, EPG Paathshala, Shodh Ganga, kal koi Shodh Ganga ke bare mein aapka discussion bhi ho raha tha, E-Yantra, then spoken tutorial, virtual labs, University ERP Samartha. Samartha is a very good ERP system. Even Inno is using Samarth portal. Vishwan is a national expertise database. आप सभी जाकर अपना खुद का registration कर सकते हैं. आप खुद का अपने expertise के हिसाब से ही विद्वान पर जाकर अपना registration कर सकते हैं. Then short Suddhi plagiarism software. Lot of initiatives were taken by government of India, and one of the initiative were basically related to higher education, where Swayam and Swayam Prabha. And now we will move towards Swayam. I'll close this slide. Now I'll move to the. So these are the Government of India initiative. And one of the initiative was MOOC. MOOC stands for Massive Open Online Courses. Massive means offered on large scale to all. Courses are open, relates to, or courses are almost free to access. Anybody can access any. There is no geographical barrier. There is no gender barrier. There is no formal qualification requested. Then online, most of these courses are offered on existing or newly developed platform. And the courses are standalone. It can be related to a program, or it can be standalone course based on the modular approach. Then what are the thing component of the MOOC? MOOC contains learning environment. It contains learning resources. It contains teaching learning. It contains interactive thing. It contains assessment, and finally, at the end of the course, there is a transfer of learning. So, what are the patterns of the MOOC? This is very important slide. You can see we can have a discussion on this topic. So, these are the MOOCs pattern of massive. A massive can be 100 people. Massive can be 1 lakh people. Open registration, open in terms of open content. It can be open in terms of fees. It can be affordable. It can be open in terms of geography. It can be open in terms of gender. It can be open in terms of minimal qualification requirement. Anything can happen in with respect to open. Then online, online can be a real time interaction. Right now, this whole workshop is going on as a real time basis. You are sitting in your home in various cities across India. I am sitting here in Delhi,
and we are doing, we are on the doing real-time interaction through web. Then see, course can be self-paced. Course can self-paced means you join it anytime, you complete as per your own pace and then finish the course. Then it can be a course of start and end date. Start date, there is a start date of the course and end the date of the course. So it is, you know, it is sort of a properly planned course. Then it can have a college credits. There are the courses which give the college credits. It can give a badges. It, there have a role of instructor. There cannot be a role of instructor. There may be a learning community. There may not be a learning community. Scripted assessment and feedback. So these are different type of patterns in MOOC. And based on the community connections, there are two types of MOOC, which is connected MOOC, and one is focus on scalability of the MOOC. When connected, there is a connection, there is a communication, there is a discussion in between the small group that will be known as connected MOOC, that is based on the connectivism theory of learning. And the X MOOC, which are basically on the scalability, their major focus is self-learning. They put the content together, mass number of learners join together and they go ahead. So these are the MOOCs, and any particular MOOC can have anything. Every letter is negotiable. Every letter is negotiable. So any MOOC can have this or not have this, but this will, this can have, this should be, and anything of this. So any combination can have something. यदि हम इस workshop जो चल रही है, इस workshop की बात करें, तो क्या ये MOOC है? Can you consider this as a MOOC? Anybody? Anybody from the participant? आप बताएं. यदि ये जो workshop चल रही है, School of Vocational Education, Uttarakhand Open University के through, तो क्या इस workshop को हम एक छोटा सा MOOC बोल सकते हैं? Yes, it can be. Because massive does not mean you have 100 learners, you should have. This is massive. There are 34 learners. Open registration. Was it open? Open registration. Anybody can join. Anybody. It is free of charge, affordable, open content. There's a real time interaction. There is an end date and a start date and date. You are getting badges. In this workshop, there is a role of instructor. I am sitting here. Dr. Gopal is sitting here. Learning community. You have WhatsApp group. Dr. Gopal ne WhatsApp group banaya, so there is a learning community. Scripted assessment, maybe Dr. Gopal will take assessment from you. So that, so the every word is negotiable accordingly. Jo MOOC hai, alag alag, what type ke MOOCs ho sakte hai. Now, what is the global scenario? Yadi aap global scenario mein jaye, to ek website hai, that is Class Central website. It provides the global scenario of MOOC. यदि ग्लोबल सिनेरियो देखें तो लगभग 8000 यूनिवर्सिटीज अक्रॉस द वर्ल्ड आर ऑफरिंग मूव टू डिफरेंट प्रोवाइडर्स एंड देयर आर 600 इंस्टीट्यूट दे आर आल्सो ऑफरिंग मूव करेक्ट. यदि आप इसके बारे में और जानना चाहें तो लेट अस गो टू दिस वेबसाइट क्लास सेंट्रल. दिस इज अ वेबसाइट व्हिच गिव्स यू द ओवरऑल ग्लोबल सिनेरियो ऑफ मूव. यू कैन सी क्लास सेंट्रल मूव. आप यहां पे जाएं तो कैसे देख सकते हैं, हाईएस्ट रेटेड ऑनलाइन कोर्सेज यहां पे जाकर देख सकते हैं आप. तो ये देखिए कितने प्रकार की यूनिवर्सिटी, हर यूनिवर्सिटी में आप जाकर देख सकते हैं. आईआईटी मद्रास वन ऑफ द यूनिवर्सिटीज आल्सो इन द लिस्ट 50 प्रोवाइडर्स. कोर्सेरा है, एडेक्स है, फ्यूचर लर्न है, उडासिटी स्वयं है, ये सारे हैं. देन दीज आर द इश्यू. गूगल प्रोवाइड करता है अपने कुछ कोर्सेज, अमेजन करता है, माइक्रोसॉफ्ट करता है, आईबीएम, सारे अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट आपको मिल जाएंगे. Then these are the latest news and analysis. यदि आपको MOOC में interest है तो आप यहाँ पर जाके बहुत सारी report देख सकते हैं. These are the popular browse our popular curated collections. So ये जो collection आपको बहुत curated collection मिल जाएंगे. So Class Central के द्वारा जो अच्छे अच्छे courses है उनका listing आपको यहाँ मिल जाएगा. You can raise your course by subject, computer science का, psychology का, whatever you want, subject wise आप कर सकते हैं. प्रोवाइडर ब्राउज कर सकते हैं, कोर्सेरा है, एडेक्स है, फ्यूचर लर्न, जिसमें के थ्रू आप जाके जाना चाहें कर सकते हैं. यूनिवर्सिटी वाइज कर सकते हैं, आप देखें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कर रही है, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी कर रही है, मिशिगन यूनिवर्सिटी कर रही है, ड्यूक यूनिवर्सिटी कर रही है, पुरडे यूनिवर्सिटी, सब बड़े बड़े यूनिवर्सिटी, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट दे आर ऑफरिंग. आप यदि रैंकिंग देखना चाहते हैं MOOCs की, ग्लोबल MOOCs की, तो ये रिपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिलेंगी MOOCs की रैंकिंग देखने के लिए. हम क्लास सेंटर का एक और वेबसाइट में लेके चलता हूँ आपको.
ये वेबसाइट बोल रहा है दिस इज द रिपोर्ट ऑफ क्लास सेंट्रल्स रिपोर्ट ऑफ बेस्ट ऑनलाइन कोर्सेज ऑफ 2019 और उसमें यदि आप इस हाइलाइट्स के नंबर पॉइंट पांच नंबर पॉइंट पर देखेंगे इसमें बोल रहा है एंड फाइनली इंडिया ऑफिशियल मूक प्लेटफॉर्म सेम मेक्स इट्स फर्स्ट अपीयरेंस इन आवर रैंकिंग विद सिक्स कोर्सेज. तो उन 2019 के ग्लोबल टॉप जो कोर्सेज हैं टॉप कोर्सेज हैं उनमें स्वयं के छह कोर्स आए हैं. लेट अस सी कौन कौन से स्वयं के कोर्स है मैं आपको बताता हूँ. दिस इज द कोर्स मैकेनिकल इकोनॉमिक्स बाय दून यूनिवर्सिटी एकेडमिक राइटिंग यूजीसी वाया स्वयं देन अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन बाय यूजीसी एंड देन एनिमेशन बाय स्वयं. ये सारे कोर्सेज हैं. इसके अलावा आप 2001 रिपोर्ट है स्वयं कोर्सेज के बारे में रिपोर्ट है इसमें यदि आप देखेंगे तो ये कोर्सेज जो बहुत पॉपुलर कोर्सेज हैं उनको देखेंगे अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन एकेडमिक राइटिंग मैथमेटिकल एजुकेशन डिजिटल मार्केटिंग साइबर सिक्योरिटी एनिमेशन एंड वन ऑफ इंटरेस्टिंगली देयर इज अ वन कोर्स फ्रॉम उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी दैट इज इंट्रोडक्शन टू साइबर सिक्योरिटी बाय डॉक्टर जितेंद्र पांडे इट इज ऑफर्ड थ्रू इग्नू आई टेक यू टू दिस कोर्स. This is introduction to cyber security. This course got very high enrollment during COVID timing. So introduction to cyber security and this is very popular course by Uttarakhand Open University Halwani by Dr. Jitendra Pandey. This is the syllabus. हम जब स्वयं की वेबसाइट पे जाएंगे तो और भी इस कोर्स के बारे में डिटेल में देखेंगे. So now I'll close this. So this is the global scenario. एक कोई क्वेश्चन यदि आपके पास यदि कोई क्वेश्चन है तो in between you can ask. आपको यदि लगता है तो यू कैन आस्क इन द चैट आल्सो. तो अब हम जाते हैं तो हमने ग्लोबल सिनेरियो को देख लिया कि व्हाट इज द ग्लोबल सिनेरियो. लेकिन अब आपके मन में पहला क्वेश्चन ये आएगा कि सर 1000 यूनिवर्सिटी हैं 50 प्रोवाइडर हैं 600 इंस्टीट्यूशन हैं हजारों कोर्स होंगे क्यूरेटेड कोर्स डले हुए हैं तो हमारे देश में हमारे देश के खुद के मूक्स बनाने की जरूरत क्यों महसूस हो गई. एक कोर्स को यदि आप देखेंगे यदि आप थोड़ा सा इसका इकोनॉमिक्स में जाएंगे थोड़ा सा फाइनेंशियल एस्पेक्ट में जाएंगे तो डेवलपिंग मूव्स इज नॉट इजी टास्क. इट टेक्स ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी इट टेक्स ह्यूज एफर्ट्स. बहुत एफर्ट इसमें चाहिए रहता है मैन पावर चाहिए रहता है बहुत सारा पैसा चाहिए रहता है. यदि हम स्वयं की बात करें तो स्वयं का एक 4 credit का कोर्स बनाने में जो पैसा लगता है मीन्स गवर्नमेंट ने बताया है गवर्नमेंट ने एक फॉर्मली दिया है दैट इज 13,50,000 रुपए. एक कोर्स को 13,50,000 दे रहा है. अभी आप स्वयं की वेबसाइट पर लेके जाऊंगा मैं आपको तो स्वयं पे आप देखेंगे तो लगभग मोर देन 1000 कोर्सेस आर देयर. तो इतना पैसा हम क्यों खर्च करें जब सारा तो ऑलरेडी अवेलेबल है और अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी के द्वारा अवेलेबल है. हार्वर्ड यूनिवर्सिटी आपको दे रही है स्टैनफोर्ड दे रही है तो हम ऐसा क्यों करें कि क्यों जाएं. कोई इसका कोई आंसर बताएंगे आप इनमें कोई डिस्कशन होगा कि व्हाई वी नीड इंडियन मूव व्हाई वी नीड इंडियन सिनेरियो मूव एनीबॉडी. ठीक है तो इंडियन मूव्स की व्हाई वी नीड इंडिजिनस मूव. इंडिजिनस मूव मूव्स व्हिच इज डेवलप्ड इन इंडियन एंड व्हिच कंटेन द कंटेंट इन इंडियन सिनेरियो दैट इज हमारे पास शॉर्टेज ऑफ फैकल्टी क्वालिफाइड फैकल्टी है रिसोर्सेज है इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास नहीं है तो हमें मूव्स की तरफ जाना पड़ेगा. हम ट्रेडिशनल क्लासरूम की तरफ नहीं रह सकते और जब हमें मूव्स की तरफ जाना पड़ेगा तो हम क्या मूव्स डेवलप्ड कंट्री के बनाए हुए मूव्स ले सकते नहीं ले सकते क्योंकि दे विल नॉट सॉल्व द प्रॉब्लम. यदि आप इकोनॉमिक्स का एक अमेरिका का कोर्स लोगे तो अमेरिका के एग्जाम्पल देगा विच विल नॉट फिट टू योर लर्नर. वी नीड टू डिजाइन मूव्स ऑफ अवर ओन कंट्री अवर हमारे कल्चर का. हमारे देश में बहुत सारी भाषाएं चलती हैं दूसरे देशों के इंग्लिश अलग रहती है हमारे देश की इंग्लिश अलग रहेगी. तो वो सारा चीजें यदि आप देखें तो इस वजह से हमारे गवर्नमेंट ने समझा कि यस देयर इज अ नीड टू डेवलप इंडिजिनस मूव बिकॉज वी नीड टू डिजाइन अ सॉल्यूशन टू इंपार्ट क्वालिटी एजुकेशन टू ऑल. इंडिजिनस मूव्स कैन बी द वायबल सॉल्यूशन. इस बेस पे स्वयं आया. देयर वाज अ पैराडाइम शिफ्ट ऑफ स्वयं फ्री ऑनलाइन एजुकेशन थ्रू स्वयं एंड द टैगलाइन इज शिक्षित भारत उन्नत भारत and the full form of Swayam is study webs of active learning for young aspiring minds. This is the full form of Swayam. It was launched on 15 August 2016 by President of India and it was during July 19 it was dedicated to nation.
then this is the, you know, Swayam ka, aap yadi Swayam ki website pe jayenge, swayam.gov.in, to isme aapko dekhne ko milega, lagbhag ye jo slide hai, it is I think 2 to 3 months old. तो पार्टनरिंग इंस्टीट्यूशन है लगभग 203 यूनिवर्सिटीज जो है ऑफर कर रही हैं, 2748 कंप्लीटेड कोर्सेज हैं और ये नंबर आ रहा है लगभग 1,25,41,992 स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट है, 91,15,538 लोगों ने एग्जाम दिया है, उनमें से 6,54,664 बच्चों ने सक्सेसफुली कंप्लीटेड किया है उनका सर्टिफिकेशन. सो दिस इज द करंट स्टेटस ऑफ स्वयं. लेट अस मूव अहेड. स्वयं के फीचर क्या क्या है? इट इज अ वन स्टॉप वेब एंड मोबाइल बेस्ड इंटरेक्टिव ई कंटेंट फॉर ऑल द कोर्सेज, हाई क्वालिटी लर्निंग एक्सपीरियंस. अभी आपको मैं स्वयं की वेबसाइट पे लेके जाऊंगा, देन यू विल सी हाउ द लर्निंग एक्सपीरियंस इज इन स्वयं. State of art system that allows easy access, monitoring and certification. Peer group interaction is there, discussion forum is there and hybrid model of delivery is there. So dekhenge hybrid model kya hota hai. Ab ye, this is very important slide. Is pe main chahunga ki thoda sa is pe focus karenge, because basically you all are related to educational world, formal education se related hai. तो हम यदि देखें कि इसके पहले जितने भी ग्लोबल जो यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करा रही हैं, they are, you know, offering independent certification. Okay, they are not related to directly linked to the degree, formal degree. Lekin Swayam ke jo courses hai, they can be linked to the formal degree. Aur wo kaise hua? Regulatory framework ke hua. Aur is regulatory framework ka chronology hum dekhen, to sabse pehle 2016 mein guideline aayi, that is development and implementation of MOOCs ki aayi 2016 mein. इन गाइडलाइंस के बेसिस पे यूजीसी और एआईसीटी ने 2016 में क्रेडिट फ्रेमवर्क ऑफ ऑनलाइन कोर्सेज दिया. यूजीसी ने अपने नॉर्मल के लिए दिया और अपने जो उनका रेगुलेशन है उसके हिसाब से दिया. एआईसीटी ने इंजीनियरिंग कॉलेज और मैनेजमेंट कॉलेजेस के कोर्सेज के लिए दिया. इन ये जो यूजीसी और एआईसीटी की गाइडलाइन उसके बाद फॉर्मल डेवलपमेंट कैसे किया जाए स्वयं का, उसके लिए एक फिर से गाइडलाइन आई विच वॉज डेवलप बाई रिलीज बाई Ministry of Education at the time of formerly known as MHRD, guideline for developing online courses under Swayam during June 2017 aaya. Uske baad fir se abhi latest March mein ek regulation aaya, UGC credit framework. This is the revised framework. UGC ka 2016 ka fir se aaya, 2021 mein revised framework aaya, aur recent abhi last month hi aaya hai fir se UGC establishment and ऑपरेशन ऑफ एबीसी इन हायर एजुकेशन रेगुलेशन. तो अगेन मेरा क्वेश्चन पहला आपसे रहेगा कि यदि आप थोड़ा भी गाइडलाइंस में को यदि आता है, तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन गाइडलाइन व्हिच रिलीज्ड इन जून 2017 एंड 21, सॉरी जून 2016 यूजीसी गाइडलाइन एंड यूजीसी गाइडलाइन 2021. यदि किसी को इंफॉर्मेशन है तो बताएं. 2016 UGC गाइडलाइन और 2021 UGC गाइड, व्हाट वाज द मेजर शिफ्ट, व्हाट वाज द मेजर डिफरेंस और उसका डिफरेंस का रीजन क्या था? एनीबॉडी? वो उसका रीजन है कि जब UGC 2016 का गाइडलाइन आया उसमें उन्होंने ये बोला कि किसी भी कोर्स में अप टू 20% क्रेडिट कैन बी ट्रांसफर्ड टू स्वयं. मतलब आप यदि एक डिग्री कर रहे हैं कॉलेज की, डिग्री कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कर रहे हैं, आप एमए की डिग्री या बीए की डिग्री कर रहे हैं, तो किसी कॉलेज से यदि आप कर रहे हैं, तो उस कॉलेज की डिग्री में 20% का क्रेडिट आप स्वयं से ले सकते हैं. लेकिन जब कोविड आया तो उन्होंने देखा स्वयं में बहुत ज्यादा एनरोलमेंट हो रहा है, बहुत बढ़ रहा है और स्वयं हमें मूक्स की जरूरत है, मूक्स के बिना काम नहीं चल सकता, मूक बहुत सारी चीजों को कैटर कर रहा है, मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच को कैटर कर रहा है. उसको देखते हुए यूजीसी ने फिर से 2021 में अपना रेगुलेशन रिवाइज किया. वहां पे उन्होंने ये बोला कि पहले तो 20 था, अब 40% क्रेडिट आप स्वयं कोर्सेज से ले सकते हैं. दिस वाज द मेजर शिफ्ट फ्रॉम 2016 टू 2021. और अभी अभी यदि ये वाला रेगुलेशन पढ़ेंगे आप, ये रेगुलेशन अभी मेरे हाथ में हार्ड कॉपी भी है इसकी, यूजीसी रेगुलेशन दैट इट सेज द एस्टेब्लिशमेंट एंड ऑपरेशन ऑफ एबीसी इन हायर एजुकेशन. डू यू नो व्हाट स्टैंड्स फॉर एबीसी? Anybody? आप चाहे तो इसमें लिख सकते हैं व्हाट स्टैंड फॉर एबीसी. एबीसी व्हाट इज एबीसी?
ABC stands for Establishment and Operation of Academic Bank of Credit in Higher Education. Academic Bank of Credit in Higher Education, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट है, आप इसको गूगल पे डालिए, इसको पढ़िएगा. ABC stands for Academic Bank of Credit. जैसे कि हमारा बैंक अकाउंट होता है ना पैसे का, हम बैंक में जाते हैं और हमारे पैसे जमा रहते हैं, जितने पैसे जमा है उसमें से हम कितना भी निकाल सकते हैं, वैसे ही एक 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 वेबसाइट बनेगी एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो भी उसको हैंडल करेगा, उसमें हर स्टूडेंट का एक अकाउंट होगा और वहाँ उस अकाउंट में स्टूडेंट जो होगा अपने एकेडमिक क्रेडिट, जैसे हम बैंक में पैसे जमा करते हैं, वो एकेडमिक क्रेडिट अपने जमा करते रहेगा और उन क्रेडिट को मिला के फाइनली एक डिग्री ले लेगा. दैट इज गोइंग टू हैपन. तो दिस इज एकेडमिक और दिस इज नाउ फॉर्मलाइज, ये हो रहा है धीरे धीरे. और इंटरेस्टिंगली एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट वाला जो रेगुलेशन है उसमें स्वयं के क्रेडिट को भी कंसिडर किया गया है, स्वयं मुख के क्रेडिट को कंसिडर किया गया है. उसमें ये भी बोला गया है कि स्वयं का मुख जो आएगा, स्वयं के मुख को आप सर्टिफिकेशन लेंगे, स्वयं के मुख से सर्टिफिकेशन लेके अपने एकेडमिक बैंक में जमा कर देंगे, जब भी आपको लगेगा उस बैंक के क्रेडिट को एक दो तीन जो भी आपका बाद में स्ट्रक्चर बनेगा, आपको यूनिवर्सिटी देगा, जो भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन देगा, उसको आप लेकर क्यूमुलेट करके अपना एक डिग्री, जैसे कि आप चलो हम थोड़ा थोड़ा पैसे जमा करके 10 रुपए 20 रुपए ऐसे करके जब 1000 रुपए होगा उसका एफडी कर लिया, बिल्कुल वैसे यहाँ होने वाला है कि आप थोड़ा थोड़ा क्रेडिट जमा करते रहिए. एक क्रेडिट जो क्रेडिट 3 क्रेडिट जितना भी होगा और आपका जितना मिनिमम लेवल ऑफ क्रेडिट मिनिमम लेवल ऑफ सब्जेक्ट का हो जाएगा, उनके सब्जेक्ट को जोड़िए और एक डिग्री लेकर निकल जाएगी. ओके, तो कैन वी प्रोसीड. तो अब यदि हम स्वयं पे देखें तो स्वयं का रेगुलेटरी गाइडलाइन जब बन गई तो इन रेगुलेटरी गाइडलाइन के बाद फिर बहुत सारे कोर्सेज बनने लगे. तो कोर्सेज कोई एक तो इतने सारे कोर्स संभाल नहीं सकता, उतने सारे कोर्सेज को संभालने के लिए नॉन नेशनल कोऑर्डिनेटर बनाए गए हैं. नॉन नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं UGC, NPTEL, CEC, IGNOU, NCERT, NIOS, IIMB, NITER, चेन्नई एंड AICT. और जिन सेक्टर्स को कैटर करते हैं आपके सामने लिखा हुआ है. यदि आप इग्नू को देखें तो इग्नू डिप्लोमा सर्टिफिकेट लेवल के कोर्स को कैटर करता है, स्किल बेस्ड कोर्सेज को कैटर करता है, UGC नॉन टेक्नोलॉजी PG प्रोग्राम को कैटर करता है. तो यदि आप चाहते हैं कि मैं एक कोर्स डेवलप करूं एज ए टीचर इन उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी हल्द्वानी, और मैं एक संस्कृत का टीचर हूं, ग्रेजुएट पढ़ाता हूं, ग्रेजुएट कोर्स है, तो आप कहां जाएंगे? नॉन टेक्नोलॉजी UG डिग्री प्रोग्राम से CEC में जाएंगे. यदि आप कंप्यूटर के टीचर हैं तो आप BCA पढ़ाते हैं, BCA में आप सोचते हैं कि मैं BCA का कंप्यूटर का कोर्स कराना चाहता हूँ, टेक्निकल कोर्स है, तो यू हैव टू गो टू NPTEL फॉर इंजीनियरिंग नॉन PG कोर्सेज. अभी मैं देख रहा हूँ कि आपके आपके पार्टिसिपेंट्स में कुछ पार्टिसिपेंट ज्योतिष डिपार्टमेंट के हैं, तो यदि वो ज्योतिष में कोर्स ऑफर करना चाहते हैं PG डिग्री का, तो दे हैव टू गो टू UGC बिकॉज नॉन टेक्नोलॉजी PG प्रोग्राम. सो दिस वे आपको जाना पड़ेगा. मैनेजमेंट के कोर्स के लिए आपको IIMB जाना पड़ेगा. इस प्रकार से बहुत सारे नॉन नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं, वो नॉन नेशनल कोऑर्डिनेटर आपको अलग अलग प्रकार के सेक्टर्स को कैटर कर रहे हैं. अब कितने प्रकार के कोर्सेज यदि आप देखेंगे तो स्वयं में बहुत प्रकार के कोर्स हैं. स्कूल एजुकेशन से शुरू हो जाता है, स्किल बेस्ड एजुकेशन का शुरू हो जाता है, लाइफ लॉन्ग लर्निंग नीड के लिए कोर्सेज हैं, इंडिपेंडेंट कोर्सेज के हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं. आप स्वयं की वेबसाइट पे हम अभी जाएंगे, देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्सेज. अब बेसिकली इतने टाइप के कोर्सेज यदि हम देखें उनमें से उनका टाइप क्या है, व्हाट आर द कोर्स टाइप. दो प्रकार के कोर्स आपको मिलेंगे, वन इज क्रेडिट टाइप कोर्स एंड नॉन क्रेडिट टाइप कोर्स. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. आपको देखिए ये कि व्हाट आर द क्रेडिट टाइप कोर्स. एनी कोर्स क्रेडिट टाइप कोर्स वो होगा कि एनी कोर्स विच इज टॉट फॉर एटलीस्ट वन सेमेस्टर एज ए पार्ट ऑफ एनी सब्जेक्ट और प्रोग्राम, दैट विल बी कॉल्ड एज क्रेडिट बेस्ड कोर्स, करेक्ट. तो जैसे कि यदि हम देखें कि आपका एक BA प्रोग्राम चल रहा है, BA इन ज्योतिष, ज्योतिष BA ज्योतिष में मान लो उनका है एक कोर्स एस्ट्रोलॉजी के जो भी सब्जेक्ट होगा उसका एक कोर्स एक सेमेस्टर में यदि वो पढ़ाया जा रहा है, दैट कैन बी ऑफर्ड एज ए क्रेडिट कोर्स. और अगर एनी इंडिपेंडेंट कोर्स जो कि कोई इंडिपेंडेंट कोर्स चला रहा है विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ करिकुलम, आपको लगता है कि ये बहुत अच्छा कोर्स है बट विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ एनी करिकुलम, फिर भी आप उस कोर्स को ऑफर कर सकते हैं. इट कैन बी ये शॉर्टर ड्यूरेशन का भी हो सकता है, अवेयरनेस प्रोग्राम होता है, कंटिन्यूस एजुकेशन प्रोग्राम होगा, किसी स्पेसिफिक स्किल की ट्रेनिंग हो सकती है. जैसे कि इग्नू से एक प्रोग्राम चलता है सोलर अवेयरनेस प्रोग्राम हो, सोलर वाटर पंपिंग, वो किसी प्रोग्राम का पार्ट नहीं है,
it is independent poles, which, but it is understood to, you know, this can be a very helpful program for youth in rural areas. They can use solar energy for water pumping. So, ये course Department of Solar Energy से renewable and non-renewable energy वगैरह से जो है बनाया गया वो है और बहुत सारे students इसको कर रहे हैं. So, these are the different type of courses being offered in Swayam. So, two type of courses, credit course and non-credit course. Any question in this? हम आगे बढ़ें? यस सर प्लीज. तो दिस इज द स्वयं पोर्टल. अब मैं आपको बेसिकली स्वयं पोर्टल पे लेके चलता हूँ, हाउ द स्वयं पोर्टल लुक्स लाइक. तो हम ये स्वयं के पोर्टल पे कोर्स कैसे दिखता है ये देखेंगे. अब हम जाते हैं स्वयं के पोर्टल पे. क्या आप ये वेबसाइट देख पा रहे हैं, मेरा लिंक देख पा रहे हैं स्वयं पोर्टल का? यस सर देख पा रहे हैं सर. दिस इज द स्वयं वेबसाइट, swayam.gov.in. स्वयं वेबसाइट. और यदि आप देखेंगे कि नौ नेशनल कोऑर्डिनेटर AICTE, CET, UGC ये सारे नेशनल कोऑर्डिनेटर्स हैं. दिस इज द स्वयं वेबसाइट, यहाँ पे कुछ सक्सेस स्टोरीज हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, इनका ट्विटर लिंक वगैरह है. लेट अस ब्राउज सम कोर्सेज. मैं सबसे पहले आपको लेके चलूंगा इग्नू के कोर्सेज पे. हम इग्नू पे कोर्सेज पे क्लिक करेंगे. इंटरनेट थोड़ा स्लो चल रहा है शायद. तो दिस इज द इग्नू का इग्नू पेज ऑन स्वयं. थ्री पार्टनरिंग इंस्टीट्यूशंस, वी आर पार्टनरिंग विद थ्री इंस्टीट्यूशन, दीज आर थ्री स्टेट ओपन यूनिवर्सिटीज, दीज मेनी कंप्लीटेड कोर्सेज, दीज मेनी स्टूडेंट्स एनरोलमेंट, दिस इज द एग्जाम रजिस्ट्रेशन ऑन जनवरी की. अभी हम देखें ऑन ऑफर 128 कोर्सेज हैं. अभी हम व्यू कोर्स कैटलॉग पे जाएं. So these are the course catalog, these are the courses being offered by IGNU. Let us go to one course. I'll click on this course. This is course on Android mobile application development. This is by Dr. Himanshu Patel, Dr. Baba Sahib Ambedkar, by Dr. Baba Sahib Ambedkar Open Institute Gujarat. Let us see iska introductory video kaisa hota hai. So, आपने देखा कि हाउ द कोर्स इज बैलेंस. दिस इज द कोर्स होम पेज. कोर्स होम पेज में सबसे पहले आपको इंट्रोडक्टरी वीडियो मिलेगा. यहाँ पे एक जनवरी 2022 के लिए ऑफर ये कोर्स है. तो अभी से देखिए, ये कोर्स जनवरी 2020 के लिए ऑफर हो चुका है एंड एज ऑफ नाउ 131 स्टूडेंट्स एनरोल कर चुके हैं. यहाँ से आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं. स्टेटस इसका दिखा रहा है कि स्टार्ट डेट 1 जनवरी 2022 है, 31 दिसंबर को खत्म हो जाएगा. मल्टीडिसिप्लिनरी कोर्स है, लेवल सर्टिफिकेट है इसका, क्रेडिट पॉइंट 4 क्रेडिट है. दिस इज द इंट्रोडक्टरी वीडियो ऑफ दिस कोर्स. दिस इज अबाउट द कोर्स. दिस इज द कोर्स लेआउट. वीक वन में क्या पढ़ेंगे, वीक टू में क्या पढ़ेंगे, कौन कौन से बुक्स आपको पढ़ने हैं और इंस्ट्रक्टर बायोडाटा. ये होता है एक कोर्स का इंट्रोडक्टरी पेज. हम कुछ और कोर्सेज भी देखेंगे. I will show you some more courses. This is awareness program on solar water pumping. Courses on French. आप देखिए courses on French, business organization and management, event planning, gender sensitization. These are the different courses.
कैड कैम में कोर्स है, कंप्यूटर फंडामेंटल्स में कोर्स है, इंट्रोडक्शन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का कोर्स है, कमर्शियल फूड प्रोडक्शन पाम ग्रेनेट और गुआवा बहुत ही अच्छा पॉपुलर कोर्स है, इट इज बाय नासिक यशवंत राव चौहान नासिक ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा और बहुत सारा ये लेता है एनरोलमेंट लेता है. बेसिकली इट इज मोर यूजफुल फॉर द पीपल हु आर इंटरेस्टेड इन एग्रीकल्चर. दिस इज वन मोर इम्पोर्टेंट वेरी पॉपुलर कोर्स सर्टिफिकेट इन एनवायरमेंटल साइंस. देखिए सर्टिफिकेट इन एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी दिस इज कोर्स बाय डॉक्टर एम राजेश. लेट अस सी द इंट्रोडक्टरी वीडियो. एक और कोर्स में आपको दिखा रहा हूँ सर्टिफिकेट इन इंट्रोडक्शन टू साइबर सिक्योरिटी. दिस इज बाय So this is the course on introduction to cyber security. आप सुन पा रहे हैं मुझे? Anybody? Yes sir, yes sir. आवाज आ रही है sir. So this is the introduction to cyber security. Very popular course. इसका इस course को मैं इसीलिए लेता हूँ कि this course is more popular. This course is also given in Class Central. This course is also taken by many other universities for credit transfer. और ये कोर्स को कुछ फॉरेन स्टूडेंट्स ने भी लिया हुआ है. सो दिस इज द कोर्स, दिस इज द कोर्स इंट्रोडक्टरी पेज, दिस इज द ओवरऑल अबाउट द कोर्स, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द कोर्स, लेआउट ऑफ द कोर्स, दिस इज द बुक्स एंड रेफरेंसेस अबाउट द इंस्ट्रक्टर डॉक्टर जितेंद्र पांडे एंड देन कोर्स सर्टिफिकेट क्या है वो मिलेगा. ये कोर्स ऑफर हो चुका है जनवरी 2022 के लिए. अभी तक इसमें इतने इन्वॉल्वमेंट. अब यदि आपको किसी कोर्स में इन्वॉल्व होना है तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर रजिस्टर करना है. जैसे ही आप वेबसाइट पर रजिस्टर हो जाएंगे आप किसी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं. जब आपको ज्वाइन बटन दिखेगा यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ से आपको, यदि आप साइन इन नहीं है तो पूछेगा मैं साइन इन करूंगा गूगल पे जाके, गूगल के अकाउंट से साइन इन हो जाऊंगा. दिस इज माय साइन इन. ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपसे पूछता है कि आपका नाम क्या है, कहाँ से आप कर रहे हैं. ये बेसिक इन्फॉर्मेशन बाद में आपको यहाँ पे ये क्लिक करना पड़ेगा, है ना. ऐसा करके आप रिव्यू एंड ज्वाइन द कोर्स, ऐसा करके आप सिंपली यू कैन ज्वाइन दिस कोर्स. आई हैव ज्वाइन दिस कोर्स, ये कोर्स ज्वाइन कर दिए. कोर्स आउटलाइन आपको यहाँ से मिल जाएगा. नाउ दिस इज द पेज ऑफ द लर्नर. लेट्स सी द लर्नर पेज से कैसे दिखता है. मैं यहाँ पे जाता हूँ, माई प्रोफाइल, माई कोर्सेज, रिव्यू असेसमेंट एंड साइन आउट. तो मैं जाता हूँ माई कोर्स पे. तो जो स्टूडेंट होगा वो एक स्टूडेंट कितने भी कोर्स पे रजिस्टर कर सकता है. तो वो माई कोर्स पे जाएगा तो उसको सारे जो कोर्स जिनमें उसने स्टूडेंट ने रजिस्टर किया है वो उसको सारे कोर्स दिख जाएंगे. हर एक कोर्स के पेज पे अनाउंसमेंट आपको दिखेगा, अबाउट द कोर्स दिखेगा. आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप अपना प्रोग्रेस बार देख सकते हैं और आप अपने मेंटर के बारे में देख सकते हैं. तो मेंटर
सो दिस इज द माय कोर्स. यदि माय कोर्स में देखो तो मेरा मुझे दिख रहा है कि किन किन कोर्सेज में मैं इनरोल हूँ. मैं इंट्रोडक्शन टू साइबर सिक्योरिटी में हूँ, रशियन में हूँ, जेंडर में हूँ, एंड्रॉइड एप्लीकेशन डेवलपमेंट में हूँ, साइबर सिक्योरिटी में हूँ, एकेडमिक राइटिंग में हूँ, एबनॉर्मल साइकोलॉजी में हूँ. तो लेट अस गो टू सम कोर्स ऑन फॉर एग्जांपल रशियन में चलते हैं. मैं जैसे ही रशियन में जाऊंगा, दिस इज द इंट्रोडक्टरी वीडियो ऑफ रशियन कोर्स, दिस इज द अबाउट द कोर्स इंस्ट्रक्टर, ये और वीक वन में क्लिक करता हूँ तो ये देखिए वीक वन में क्या है, वीक टू में कौन सा वीडियो, वीक में इसके अलावा आप जाके ये वीडियो देख सकते हैं. कोर्स वीक वाइज स्वयं में जो है कोर्स वीक वाइज रहते हैं, वीक वाइज आप वीडियो देख सकते हैं. सो लेट अस सी दिस थिंग हाउ इट गोज ऑन. यस दिस इज द यूनिट आपको मिल जाएगी, फिर वीडियो मिल जाएगा. लेट अस सी दिस. So this is how you see the videos and at the end हर एक में एक quiz होता है, quiz वो आपको solve करना है. ये देखिए quiz है, आप यहाँ पे ऐसे करके generally quiz जो होते हैं MCQ type होते हैं, लेकिन subjective type assessment भी आप दिया जा सकता है. So this is the overall progress of Swayam, overall structure of Swayam. This way you can go to Swayam, you can browse the course. यदि आप इजाजत दें तो हम एक छोटी सी activity करते हैं, करें? क्योंकि आप लोग एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर नहीं रहे हैं तो मुझे लगता है हम एक्टिविटी ना करें. यदि आप बोले तो छोटी सी एक्टिविटी हम करते हैं. कैन वी? यस सर, यस सर, कर सकते हैं सर. तो मेरा रिक्वेस्ट है कि आपको स्वयं की वेबसाइट पे जाना है, आपको स्वयं के खुद से आप इसके अलावा मैं आपको बताना भूल गया एक चीज और आप देख सकते हैं स्वयं में. अभी तो हमने इग्नू के कोर्स देखे, इसके अलावा यूजी की वेबसाइट पे भी देख सकते हैं. मैं स्पेशली आपको AICTE की कोर्स दिखाना चाहूंगा. AICTE में आप जाते हैं तो कोर्स कैटलॉग में जाइए, ये वाला जो कोर्स देखिए, बहुत सारे कोर्स है, इसको मैं क्लिक करता हूँ. एडवांस्ड कोर्स इन सी, दिस इज द सी लैंग्वेज कोर्स बाई ऑफर्ड बाई AICTE. आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, ये डिटेल है. अब इसका ये डिटेल देखिए, दिस इज एन वेरी इंटरेस्टिंगली मल्टी डिसिप्लिनरी कोर्स एंड दिस इज एन AICTE अप्रूव्ड FDP कोर्स. यदि आप इस कोर्स को करते हैं, दिस इज द सेल्फ पेज कोर्स, यानी आप जब चाहें तब ज्वाइन कर लीजिए, जब तक आपको लग रहा है तब तक करिए. और जैसे ही आप सर्टिफिकेट निकालते हैं तो यू विल हैव अ सर्टिफिकेट ऑफ फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो आपके साथ प्रमोशन में काम आएगा. सो दिस इज द थिंग AICTE के प्रोग्राम है. इसके अलावा आप यहाँ से भी कोर्स ढूंढ सकते हैं, इधर से भी निकाल सकते हैं. टाइप ऑफ कोर्स एग्जाम की डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कैटेगरी से भी निकाल सकते हैं. अर्पित कोर्सेज देख सकते हैं, अभी हम अर्पित कोर्स के बारे में भी देखेंगे. ये अलग अलग प्रकार के कोर्सेज आप देख सकते हैं. मैं हमारे पास समय कम है, मैं 2 मिनट का समय दूंगा आपको. यदि आप चाहें तो यही हमारे लिंक भी हैं, उन्हीं में किसी में भी लिंक में जाकर आप खुद से जाइए और एक कोर्स आपको, दो कोर्स तो हम तो दो कोर्स जनरली कराता हूँ मैं, कि आइडेंटिफाई वन स्वयं कोर्स फॉर योर ओन प्रोफेशनल डेवलपमेंट और फॉर योर स्टूडेंट फॉर एनीथिंग. तो आपको स्वयं के कोर्स स्वयं पे जाना है और एक कोर्स सर्च करके इस पे डालना है, उसकी लिंक डालना है या कोर्स का टाइटल कॉपी पेस्ट करके डालना है. तो लेट अस बिगिन दिस एक्टिविटी. अभी 12:05 हुए हैं, 12:07 तक का टाइम है आपके पास. आप अपने मन से जाइए स्वयं को, जो कोर्स आपको सबसे अच्छा लगता है, जो लगता है आपकी सब्जेक्ट का, सर्च कीजिए और इस एक्टिविटी बॉक्स पर लिखिए. तो टाइम आपका शुरू होता है 12:05, 12:07 पे हम ये एक्टिविटी कम्प्लीट करेंगे. आप चाहें तो चैट बॉक्स पे भी लिख सकते हैं. So this is your activity. आपकी activity है identify one स्वयं course. मैं स्वयं course की link आपको, स्वयं का link आपको इस chat box पे डाल देता हूँ.
आप इस लिंक पर जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए और अपने पसंद का, चाहे अपने लिए, चाहे अपने बच्चों के लिए, अपने स्टूडेंट्स के लिए, किसी के लिए, एक स्वयं कोर्स आपको आइडेंटिफाई करना है और आपको उस कोर्स का नाम यहाँ पे टाइप करना है। एनीवे, क्योंकि जब तक आप इसमें एंगेज नहीं होंगे, जब तक आप एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, तो यू विल नॉट फील द रियल थिंग। आप इस सेशन के बाद जाके भूल जाएंगे कि क्या है स्वयं, क्या है नहीं। तो इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जाइए और अपने स्टूडेंट्स को सेंटिफाइड करिए कि आप भी इस स्वयं के कोर्सेज ज्वाइन करें। बारह बज के छह मिनट हो गए, ले देखता हूँ। एनीबडी कोई जा रहा है इस पे? इस पे भी लिख सकते हैं आप। यहाँ पे भी आप टाइप कर सकते हैं टेक्स्ट बॉक्स बना के, कोर्स ऑन सी प्लस प्लस कॉम यूआईसीटी, जो भी आप लिखना चाहें। डॉक्टर प्रिया कुंज, सर आई एम ऑलरेडी रजिस्टर्ड इन स्वयं इन साइबर सिक्योरिटी कोर्स। वेरी गुड। तो डॉक्टर प्रिया पंज को मैं अरुदिनो प्रोफेसर कन्नन मुगलिया प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर ऑफ स्पोकन ट्यूटोरियल आईआईटी बॉम्बे। ओके, सो दिस इज द कोर्स ऑन अरुदिनो। ओके, बाय प्रोफेसर कन्नन। तो ये कौन है? डॉक्टर पार्थ गौतम ने ये कोर्स ज्वाइन किया। वेरी गुड। तो 12:08 हो गए हैं। लेट अस, तो हमें व्हाट वी गॉट इज टू रिस्पॉन्सेस फ्रॉम डॉक्टर प्रिया पंच एंड डॉक्टर पार्थ गौतम। तो ओके, नाउ लेट अस प्रोसीड फर्दर। आप बाद में भी, इस सेशन के बाद में भी, जब भी आपको टाइम मिले स्वयं पर जाइए, ब्राउज कीजिए कोर्सेज, तो यू आल्सो जॉइन द कोर्स, अपने स्टूडेंट्स को बताइए कोर्स करने के लिए। लेट अस प्रोसीड फर्दर। स्वयं का स्टेटस के बारे में ये बता रहा है कि व्हाट इज द स्वयं कोर्स। दिस इज अगेन द स्लाइड फ्रॉम क्लास सेंट्रल, वी हैव ऑलरेडी सीन दिस स्लाइड। This is also the Swayam status बता रहा है क्लास सेंट्रल के बारे में, स्वयं के बारे में एक रिपोर्ट है कि why स्वयं और why the Indian MOOCs are needed in India because there is enrollment withdrawal, there is faculty shortage and geographical barrier. These are the key parameters, key features in Indian system. Therefore the MOOCs are required. And ये वाली स्लाइड में आपको दिखा चुका हूँ कि 2019 के बेस्ट कोर्सेज में 6 इंडियन स्वयं MOOCs के कोर्सेज, 6 कोर्सेज आए हैं। हाउ इज द जर्नी ऑफ द स्वयं, स्वयं में आप लर्निंग कैसे करते हैं? स्वयं में जाने के लिए स्वयं में आपको पढ़ाई करनी है, स्वयं में आपको स्टूडेंट्स को पढ़ाना है। यू फर्स्ट रजिस्टर विद स्वयं, जैसे कि मैंने आपको बताया आप कैसे रजिस्टर करेंगे। डिस्कवर कोर्स है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप डिस्कवर कैसे करेंगे, एनरोलमेंट कैसे करेंगे, आप ज्वाइन कर देंगे कोर्स को, वो भी हमने देख लिया कि ज्वाइन कैसे करेंगे। ज्वाइन करने के बाद आप लर्निंग देखेंगे, वो भी हमने आपको बताया कि कैसे मॉड्यूल वाइज लर्निंग होगी इसमें, आप कैसे एक एक मॉड्यूल करेंगे, वन बाई वन करके करेंगे, वीडियो देखेंगे, टेक्स्ट एक्सेस करेंगे, उसमें डिस्कशन करेंगे, अनाउंसमेंट के थ्रू, आस्क अ क्वेश्चन के थ्रू डिस्कशन करेंगे, फिर उसमें क्विजेस करेंगे, ऐसे करके आप एट द एंड ऑफ द कोर्स सबमिट करेंगे असाइनमेंट, आप कंप्लीट करेंगे। दिस इज द इनफॉर्मल जर्नी। इनफॉर्मल जर्नी यानी कि बस आपने लर्निंग के लिए जाके कोर्स को कर लिया। लेकिन व्हाट अबाउट द सर्टिफिकेशन? यदि आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो आप क्या करेंगे? सर्टिफिकेशन के लिए यही जो प्रोसेस चालू रहेगा, लेकिन इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा? यहाँ जाइए, जैसे ही सर्टिफिकेशन आपको चाहिए, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू कंप्लीट द कोर्स, रजिस्टर फॉर द एग्जामिनेशन, ऑनलाइन फीस पे करनी पड़ेगी, एग्जाम लिखना पड़ेगा, सर्टिफिकेट मिल जाएगा आपको। एंड वंस यू गॉट द सर्टिफिकेट, आप इस सर्टिफिकेट को यूज कर सकते हैं, क्रेडिट ट्रांसफर करके फॉर्मल डिग्री और डिप्लोमा ले सकते हैं। अभी तक जो स्वयं के एग्जाम हो रहे हैं, लगभग 6 सेशन के एग्जाम हो चुके हैं और हर बार जो एग्जाम होता है दैट इज बाई एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा एग्जाम होता है, अक्रॉस द इंडिया होता है। उसका जो फीस रहता है लगभग 1000 रुपये का फीस रहता है। एग्जाम आपके अक्रॉस द इंडिया होते हैं, ऑनलाइन एग्जाम होते हैं, बहुत अच्छे उनके सेंटर्स हैं, सारे बड़े शहरों में हैं। और जब सर्टिफिकेट मिलता है तो यू गेट द सर्टिफिकेट फ्रॉम नेशनल कोऑर्डिनेटर। और एट प्रेजेंट अभी यूजीसी के नए रेगुलेशन के हिसाब से 40% क्रेडिट आप ट्रांसफर ले सकते हैं।
These are the, you know, UGC regulation 2021 जो basically बताते हैं कि स्वयं को यदि आपके university में integrate करना है तो how you will do, how you will integrate स्वयं MOOCs, स्वयं courses in your giving your formal degree certification. Then this is the examination thing, how you get the exam certification through examination, prepared examination होगा और host institution के द्वारा आपको certification मिल जाएगा और पेरेंट इंस्टीट्यूशन के द्वारा आपको सर्टिफिकेशन मिल जाएगा, क्रेडिट ट्रांसफर मिल जाएगा. अब यदि हम देखें कि स्वयं फैकल्टी के लिए क्या, इतना तो आपने देख लिया कि भाई स्वयं आप कर रहे हैं, ठीक है, पढ़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, सब कुछ हो सकता है. फिर आपका अगला क्वेश्चन होगा, सर मेरे लिए क्या है स्वयं में, मैं ठीक तो लिया पढ़ के, लेकिन प्रोफेशनल डेवलपमेंट में, मेरे करियर में क्या मुझे हेल्प मिलेगा? तो यस, स्वयं फैकल्टी के लिए, आप सभी लोग फैकल्टी हैं, आपको एकेडमिक परफॉर्मेंस इंडिकेटर स्कोर मिलता है. जब आप स्वयं को कोर्स बनाते हैं तो आपको स्कोर मिलता है. आपके प्रमोशन के लिए जो आप फॉर्म भरते हैं, कैरियर एडवांसमेंट स्कीम के लिए फॉर्म भरते हैं, तो हर एक मॉड्यूल जो आप डेवलप करते हैं, हर एक मॉड्यूल का आपको 10 पॉइंट मिलता है. इसके अलावा जो कंटेंट एज ए टीचर यदि आप बनाते हैं तो आपको कंटेंट राइट मिलता है, आप उसके कंटेंट को कैसे भी यूज कर सकते हैं. इसके अलावा यदि आप इसमें FDP कोर्स करते हैं, फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम करते हैं, अर्पित कोर्सेज, हम इसके बारे में भी और डिस्कस करेंगे, अर्पित कोर्सेज यदि आप करते हैं तो आपको करियर एडवांसमेंट स्कीम में एक रिफ्रेशर कोर्स की जगह उस अर्पित कोर्स को आप लगा सकते हैं. अलग अलग एज ए टीचर आप कोर्स कोऑर्डिनेटर बन सकते हैं, कंटेंट क्रिएटर बन सकते हैं, कंटेंट रिव्यूअर बन सकते हैं. इसके अलावा लाइफ लॉन्ग लर्नर तो आप बन ही सकते हैं. अब हम देखते हैं अर्पित कोर्स के बारे में. एनुअल रिफ्रेशर प्रोग्राम इन टीचिंग, अर्पित, ARPIT. यदि हम UGC नोटिफिकेशन जो मैंने लिखा हुआ है ये वाला जाए तो इस UGC नोटिफिकेशन में वेरी क्लियरली इट इज मेंशन दैट इट हैज बीन डिसाइडेड बाय UGC दैट सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ कोर्सेज ऑफर्ड अंडर द अर्पित प्रोग्राम विद 40 आवर ऑफ इंस्ट्रक्शन मटेरियल विद प्रिपेयर्ड एग्जामिनेशन सो मेक श्योर दैट यू अपीयर इन द प्रिपेयर्ड एग्जामिनेशन विल बी ट्रीटेड एज इक्विवेलेंट टू 1 रिफ्रेशर प्रोग्राम कोर्स ऑफ पर्पज ऑफ करियर एडवांसमेंट. आप सारे जो हैं, जो भी टीचर्स हैं, उनको करियर एडवांसमेंट के लिए लगता है हमें एक रिफ्रेशर कोर्स करना पड़ता है. जब आप लेवल वन में 6 पे कमीशन के हिसाब से 6000 ग्रेड AGP पे रहते हैं तो 6 से 7 जाने के लिए, 7 से 8 जाने के लिए आपको एक रिफ्रेशर कोर्स करना पड़ता है. इसके पहले क्या होता था, रिफ्रेशर कोर्स कैसे होता था कि आपको रिफ्रेशर कोर्स के लिए सर्च करना पड़ता था, फिर उस यूनिवर्सिटी में आपको भेजना पड़ता था कि भैया मेरी एप्लीकेशन ले लो, फिर वो बोलते थे हमारे पास लिमिटेड सीट है, देखेंगे, मान लो अप्रूव हो गया तो आपको अपनी यूनिवर्सिटी में जाना है, भैया मेरे को छुट्टी दे दो 21 दिन की, यूनिवर्सिटी में छुट्टी मिलना मुश्किल है. छुट्टी मिल भी गई जैसे तैसे, फिर घर के ऑब्लिगेशन है, आपको बच्चे हैं, फैमिली है, आपको 21 दिन की छुट्टी लेके वहां रहना है. तो दिस होल रिफ्रेशर कोर्स, डूइंग दिस रिफ्रेशर कोर्स वॉज वेरी टफ, और सारे यूनिवर्सिटीज में कराते नहीं थे, आपको बाहर जा करके करना पड़ता था, पैसा खर्च होता था, छुट्टी जाती थी, लॉट ऑफ थिंग्स वेर इन्वॉल्व. लेकिन स्वयं के रिफ्रेशर कोर्स आने से वो सारा हर्डल खत्म हो गया है. हम देखते हैं स्वयं में आप रिफ्रेशर कोर्स, अर्पित कोर्स कैसे देख सकते हो. आप करेंगे ऑल कोर्सेज में जाएंगे, ऑल कोर्सेज में जो कैटेगरी वाला पोर्शन है देख पा रहे हैं, कैटेगरी वाले पोर्शन में पहला ही आपको देखिएगा एनुअल रिफ्रेशर प्रोग्राम इन टीचिंग अर्पित. जैसे ही मैं अर्पित करता हूँ, आप अपकमिंग, अभी तो अपकमिंग कोर्स कोई नहीं है, बाद में आप ऑनलाइन में जाके देखेंगे, क्लिक करेंगे हम, ये देखिए दीज आर द अर्पित कोर्सेज, अर्पित कोर्स इन कॉमर्स, पेडागॉजी, कंप्यूटर साइंस, कॉमर्स, इंग्लिश, इंजीनियरिंग, इकोनॉमिक, सोशल स्किल्स, बिग डेटा एनालिसिस, देन फंडामेंटल्स और हीट ट्रांसफर, देन इंटरनेट ऑफ थिंग्स और सोशल साइंस. Lot of refresher courses are there. So these courses are of 4 credit courses. यदि आप 4 credit courses को करते हैं, इसका certification लेते हैं, तो आप CAS में आप अपना जाकर एक refresher course को इस certification से replace कर सकते हैं. So these are the Arpit courses on offer, and this is the Arpit certificate. यदि आप Arpit जब course कर लेंगे, तो ऐसा आपको एक certificate मिलेगा. इस सर्टिफिकेट में लिखा रहेगा स्वयं अर्पित ऑनलाइन कोर्स सर्टिफिकेशन, आपका स्टूडेंट का नाम आ जाएगा और उसमें ये लिखा रहेगा फॉर सर्टिफिकेट इज अवार्डेड टू डॉक्टर दिस फॉर सक्सेसफुली कंप्लीटिंग द अर्पित कोर्स फॉर करियर एडवांसमेंट स्कीम CAS प्रमोशन. कोर्स का नाम आ जाएगा, आपका ग्रेड आ जाएगा, यूनिवर्सिटी का नेम आ जाएगा, और यहाँ पे 4 लोगो रहेंगे, AICT का लोगो रहेगा, स्वयं का लोगो रहेगा, MHRD या आज के समय मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का लोगो रहेगा, फिर आपका NTA का लोगो रहेगा, और जिस यूनिवर्सिटी के आपने कोर्स किया है वहां का लोगो रहेगा.
तो दिस इज द क्रेडिबिलिटी ऑफ द योर सर्टिफिकेट, इतना आपको वैलिड सर्टिफिकेट वैल्यू सर्टिफिकेट आपको अर्पित से मिल जाएगा। अब यदि हम देखें कि स्वयं में पढ़ाई कैसे होती, फाइनली उसकी पेडागोजी क्या है, तो स्वयं की पेडागोजी है फोर क्वाड्रेंट अप्रोच। आप ऑलरेडी इस इमेज में हम लोग देख चुके हैं कि इस हमारे चार कंपोनेंट क्या क्या रहते हैं क्लास में। एक टीचर रहता है जो अपना पढ़ाता है, डेमोन्स्ट्रेशन देता है, प्रैक्टिकल करवाता है, नोट्स देता है, फिर बच्चे रहते हैं जिनके बीच में डिस्कशन होता है और अंत में असेसमेंट हो जाता है। तो चार प्रकार के जो कंपोनेंट होते हैं वही चार कंपोनेंट स्वयं की क्वाड्रेंट फोर क्वाड्रेंट अप्रोच के अंतर्गत आता है। एंड क्वाड्रेंट वन इज ई ट्यूटोरियल, बेसिकली इसमें वीडियोस, एनिमेशंस, जो भी डेमोन्स्ट्रेशंस होते हैं वो आता है। क्वाड्रेंट टू में डिजिटाइज्ड टेक्स्ट आता है, इसके अलावा OER आता है। क्वाड्रेंट थ्री में डिस्कशन फोरम आता है। क्वाड्रेंट फोर में आपका असेसमेंट एंड इवेलुएशन आता है। यदि हम क्रेडिट की बात करें तो एक फोर कोर्स तक, फोर क्रेडिट का जो कोर्स होता है उसमें 40 वीडियो होते हैं, हाफ एन आवर के होते हैं और 40 की रीडिंग मॉड्यूल होता है। And this is the quality assurance of the firm. हम इसके में ज्यादा नहीं जाएंगे, we'll leave the slides. This is the faculty path. यदि आप कोर्स बनाना चाहें तो कोर्स बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने नेशनल, सबसे पहले आपको अपना नेशनल कोऑर्डिनेटर सर्च करना पड़ेगा, who will be best national coordinator suited to for your choice of the course. आपको प्रपोजल सबमिट करना पड़ेगा, इस प्रकार से आप अपना कोर्स बनाएंगे। So this is, again, these slides I'll not go because this is slide of how to development of the proposal. स्वयं का कंटेंट राइट के बारे में आप यदि देखें तो कंटेंट, जो स्वयं के लिए कंटेंट बनाते हैं तो आपको कोर्स बनाने के लिए आपको कॉपीराइट जो भी लॉज है उनको फॉलो करना पड़ेगा, और जो भी कंटेंट स्वयं के थ्रू फंडेड है इट विल बी कॉपीराइटेड टू स्वयं, लेकिन आपके पास एक एक्सप्लिसिट परमिशन रहेगी टू यूज द कंटेंट। यदि आप NEP के बारे में यदि आप थोड़ा सा देखेंगे तो NEP के बहुत सारे जो गोल्स हैं दे आर मीटिंग बीइंग मेट बाय स्वयं। स्वयं स्वयं के बहुत सारे फीचर्स हैं जो NEP 2020 के को अचीव करते हैं, जैसे कि एक्सेस, इक्विटी, इंक्लूसिविटी, क्वालिटी, GAR, इंडियन कल्चरल वैल्यूज, इंडियन कल्चर के हिसाब से कोर्सेज बनाए जा रहे हैं, रीजनल लैंग्वेज में कोर्सेज बनाए जा रहे हैं, और मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच आ रही है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट जो मैंने बताया, क्रेडिट ट्रांसफर आ रहा है, स्किल एंड एम्प्लॉयबिलिटी आ रही है, टेक्नोलॉजी इनेबल्ड लर्निंग आ रहा है, इंटरनेशनलाइजेशन जो आ रहा है, ब्लेंडेड लर्निंग आ रही है, सारे जो फीचर्स जो NEP के रिक्वायरमेंट है या NEP के ऑब्जेक्टिव है वो स्वयं के थ्रू कैसे मीट हो रहे हैं वहाँ पे आप इस स्लाइड में आप देख सकते हैं। ना व्हाट आर द सक्सेस फैक्टर, स्वयं इतना सक्सेस क्यों, हमने बताया कि करोड़ों में स्टूडेंट इनरोल है, करोड़ों में स्टूडेंट का एनरोल होना, करोड़ लाखों बच्चों का एग्जाम देना 1000 रुपए दे के, वो ऐसा क्यों हो रहा है, व्हाई इट इज सक्सेस, व्हाई स्वयं इज वेरी मच सक्सेसफुल, बिकॉज स्वयं हैज सपोर्ट फ्रॉम द गवर्नमेंट, स्वयं हैज रेगुलेटरी रिकॉग्निशन। आप यदि देखें UGC का रिकॉग्निशन है, AICTE का रिकॉग्निशन है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का रिकॉग्निशन है, NTA इसका एग्जाम ले रहा है ना, नॉन बड़े बड़े नेशनल कोऑर्डिनेटर इसमें बैठे हुए हैं, तो रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशनल ब्रांडिंग, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन, बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज इसमें कोर्स ऑफर कर रहे हैं, बहुत हर एक स्टेप पे इसके क्वालिटी एश्योरेंस मैकेनिज्म हो रहा है, हर जगह इसकी मॉनिटरिंग हो रही है, वाइड रेंज ऑफ कोर्सेज। आप यदि स्वयं पे हमने अभी आगे भी देखे हैं, हमने इतने तरह तरह के कोर्स हैं, आप लगभग जिस भी फील्ड का जान लेना चाहोगे, जिस भी कोर्स का देना चाहोगे, जिस भी लेवल का देना चाहेंगे, सारे अवेलेबल हैं। It is, you know, it is like a big shopping mall of the courses, जहाँ पे सारे courses आपको, सारे तरह तरह के courses, तरह तरह के level के courses आपको देखने को मिल जाएंगे। Free and flexible, स्वयं को कोर्स करना फ्री है, कोई आपको पैसा नहीं लगता, आप जाइए कोर्स करिए, जितना करना है उतना करिए, जितने देर में लगे उतने देर में करिए, घर से करिए, बाहर से करिए, इट इज फ्री एंड फ्लेक्सीबल, लिंकिंग द क्रेडिट विद द फॉर्मल क्वालिफिकेशन, दिस इज द मोस्ट यूनिक फीचर ऑफ इंडियन स्वयं मूव। बाकी जगह में स्वयं का क्रेडिट मिल रहा है, सॉरी बाकी मुफ्त में आपको डिग्री मिल, सर्टिफिकेशन मिल रहा है, लेकिन वो सर्टिफिकेशन को फॉर्मली यूज नहीं कर पा रहे हो, लेकिन स्वयं इज अ यूनिक थिंग वेयर यू आर यूजिंग क्रेडिट अर्न थ्रू स्वयं इन योर फॉर्मल क्वालिफिकेशन। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज ने स्वयं के कोर्स को अडॉप्ट किया है, विच इज बींग यूज इन एडिंग देयर फॉर्मल क्वालिफिकेशन। फोर क्वाड्रेंट अप्रोच ऑलरेडी हम देख चुके हैं, फोर क्वाड्रेंट, ऐसा नहीं कि उठा के कंटेंट दे दिया सिर्फ, या सिर्फ वीडियो दे दिया,
वीडियो भी दे रहा है, कंटेंट भी दे रहा है, डिस्कशन फोरम के थ्रू सारे आपके डाउट्स क्लियर कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं डिस्कशन भी कर रहे हैं, तो उससे जो ऑनलाइन डिस्टेंस एजुकेशन में जो फील ऑफ आइसोलेशन हो जाता है बच्चे का कि मैं अकेला ही पढ़ रहा हूँ, मेरे साथ तो कोई नहीं है, वहाँ पे नहीं है, डिस्कशन फोरम में बहुत सारे बच्चे रहते हैं, डू लॉट ऑफ डिस्कशन इन देयर थिंग्स, तो उनसे एंगेजमेंट बनी रहती है, बच्चे पढ़ते रहते हैं, तो दिस इज द थिंग. सो आई थिंक दिस इज द these are the success factor, and end I end this slide by the challenges. What are the challenges in FOIR? Challenges are in the FOIR under three categories: policy level challenges, pedagogy level challenges, and technology level challenges. Policy level challenges mein credit transfer is still it is not very easy. Aapko university ke bylaws mein change karna padega, aapke jo यूनिवर्सिटी की गाइडलाइंस है, यूनिवर्सिटी का जो स्टेटस है उसमें चेंज करना पड़ेगा. ऑनलाइन एग्जाम लेना आसान नहीं है, इट इज़ वेरी टफ. स्वयं अभी एनटीए ले रहा है, यूनिवर्सिटीज के पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, प्रोसेसेस नहीं है, पॉलिसीज नहीं है कि ऑनलाइन एग्जाम अभी कैसे लिया जाए. पेडोगोजी लेवल पे आप देखेंगे कि ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा है, करोड़ों बच्चे तो बैठ रहे हैं, करोड़ों बच्चे तो कोर्स में जा रहे हैं, लेकिन फाइनल सर्टिफिकेशन जो हो रहा है बहुत कम हो रहा है. कोर्स का लैंग्वेज, मोस्ट ऑफ द कोर्स अभी आप यदि देखेंगे सारे कोर्सेज इंग्लिश में हैं, बहुत सारे कोर्स हैं हिंदी में भी आ रहे हैं, इग्नू ने बहुत सारे कोर्स हिंदी में करे हुए हैं, लेकिन बहुत सारे कोर्स अभी इंग्लिश में ही आ रहे हैं, लेकिन इसका प्रोविजन भी अभी हो रहा है कि उनकी ट्रांसक्रिप्ट डिफरेंट लैंग्वेजेस में चल रही है, और लगभग 8 से 10 रीजनल लैंग्वेजेस में इनका ट्रांसक्रिप्ट बनाया जा रहा है. द प्रोसेस इज गोइंग ऑन, सो दिस हर्डल इज बीइंग टेकन केयर ऑफ. लर्नर का फीडबैक नहीं लिया जा रहा है कि भाई कैसा कोर्स है, क्या इंप्रूव करें. दूसरा, हमारे पास ट्रेन इंस्ट्रक्टर्स नहीं है स्वयं कोर्स को चलाने के लिए, एक ट्रेनिंग चाहिए, लोगों को ट्रेन होने चाहिए कि मैं कैसे कोर्स ऑफर करूं, क्या करूं, कैसे अपने बच्चों को एंगेज करूं, कैसे वीडियो बनाऊं, कैसे टेक्स्ट बनाऊं, कैसे अपने कोर्स को ऑर्गेनाइज करूं, सो द मोर लर्नर्स गेट इन्वॉल्व इन माय कोर्स, दे डोंट गेट ड्रॉप आउट. टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन हमें चाहिए, अभी भी हमारे पास जो टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन उतना अच्छा नहीं है, स्टिल वी आर फार बेटर देन मेनी कंट्रीज, पर हमारे पास अभी सारी जगह पे इंटरनेट की कनेक्टिविटी, लैपटॉप होना, सिस्टम होना इतना नहीं है. सो दैट इज ऑल्सो द थिंग, एंड द रिसर्च इज ऑल्सो नॉट अवेलेबल, कोई रिसर्च इस पर नहीं हो रही कि वट इज द आउटकम ऑफ द, इतना सारा बच्चे जो है स्वयं का कोर्स करते हैं उनको लर्निंग मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, क्रेडिट ट्रांसफर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कैसे हो रहा है, उनको क्या डिफिकल्टी हो रही है, उनको क्या रिक्वायरमेंट है, उनको हमको कैसे आगे बढ़ना है. ये ऑल दीज थिंग्स आर द चैलेंजेस ऑन स्वयं. बाय दिस आई एंड माई प्रेजेंटेशन. इफ यू हैव एनी क्वेश्चन, you ask any question, you can ask it in chat box or whatever you want, you can ask your question in this paper also or here also. So this end over to Dr. Gopal ji. I stop my sharing now. thank you so much sir, bahut hi interactive and really I am speechless, nothing to say. Kya mazedar interactive sama baandh diya kehte hain sir usko na. सच बता रहा हूँ मैं सर, आपने बिल्कुल समा बांध दिया. और मुझे यहाँ पर भी कमेंट आ रहे हैं और व्हाट्सएप में भी लोग मैसेज कर रहे हैं सर, बहुत ही मज़ेदार सेशन रहा. और मैं सच में स्पीचलेस हूँ कि आपने इतना बेहतरीन तरीके से कम समय में पूरा मतलब समुद्र उड़ेल दिया सर आपने, सच बता रहा हूँ मैं. थैंक यू. सारी चीज़ों को आप टच करते हुए जो है पूरा जो है आपने लोगों को साझा की अपनी बातचीत. और एक सवाल छोटा सा किसने पूछा है, वैसे तो इसका कुछ बहुत जवाब मुझे भी आता है, यहाँ मुझे व्हाट्सएप में भेजा हुआ है. सो मैं आपको साझा करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जवाब आप ही दें. इन सज्जन का सवाल है कि सर अगर मैं भी अप्लाई करना चाहूँ छोटे प्रोग्राम्स के लिए, MOOCs के छोटे प्रोग्राम्स के लिए, तो क्या मैं भी कर सकता हूँ, मैं किसी प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाता हूँ. आप कर सकते हैं, आपको अपने यूनिवर्सिटी से परमिशन लेनी पड़ेगी. पहले आप गाइडलाइन पढ़िए, स्वयं की जो मैंने आपको गाइडलाइन दी है उन गाइडलाइंस को पढ़िए, वो पढ़ के और आपको ये देखना है कि आपका कोर्स किस लेवल का है, किस लेवल पे आप पढ़ाना चाहिए, उस हिसाब से आपको अपना नेशनल कोऑर्डिनेटर सिलेक्ट करना पड़ेगा और वहाँ की रिक्वायरमेंट देखनी पड़ेगी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, इस बेस पे आप जा सकते हैं. और एक सवाल छोटा सा और है, क्या इग्नू भी ऐसे प्रोग्राम्स के लिए फंड रिलीज करता है? इग्नू रिलीज करता है डेफिनेटली, आपको वही कह रहा हूँ, आपको सारे नेशनल कोऑर्डिनेटर फंड रिलीज करेंगे, वो तो आपको देखना कि आप किस नेशनल कोऑर्डिनेटर में आ रहे हैं, आप किसमें भी होंगे तो होगा जी.
सो थैंक यू वेरी मच सर, मुझे बहुत अच्छा लगा और हमारे प्रतिभागी बहुत गदगद हुए इस बात से, और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप ऐसे ही हमें आगे भी अपना जो है साथ देते रहेंगे। जो भी हमारे प्रोग्राम होंगे हम कोशिश करेंगे कि आपकी मेधा का हमारे प्रतिभागी और हम स्वयं भी लाभ उठाएं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, थैंक नमस्कार सर, थैंक यू। यू।